अभी हम 4 स्ट्रोक डीजल इंजन के बारे में थोड़ी सी जानकारी लेंगे। 4 स्ट्रोक क्या होता है और किस प्रकार से काम करता है। जैसे कि इसका नाम है 4 स्ट्रोक, यानी कि 4 स्ट्रोक। 4 स्ट्रोक यानी कि जो आपको पिस्टन दिखाई दे रहा है ये 4 बार ऊपर और नीचे होगा। इसके मैकेनिज्म को समझने के लिए हमारे पास यहाँ पर एक कट सेक्शन है जिसमें कि आप बाहर का इंजन और साथ ही साथ उसके अंदर क्या क्या है उसको देख सकते हैं। यहाँ पर हमारे पास है 3 सिलेंडर इंजन। यहाँ पर दिया है एक पिस्टन जो कि हमारे डीजल के जलने के बाद में ऊपर नीचे होता है। उससे जुड़ी हुई है हमारी ये कनेक्टिंग रॉड। कनेक्टिंग रॉड हमारी क्रैंक शाफ्ट को घुमाने का काम करती है, जिससे कि जो हमारा ये रेसिप्रोकेटिंग मोशन है वो रोटेटरी मोशन में चेंज हो जाता है। उसके पीछे यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर फ्लाईव्हील लगा होता है और फ्लाईव्हील के ऊपर है क्लच असेंबली। क्लच असेंबली के आगे हमारा गियर बॉक्स लगा होता है यहाँ पर। साथ ही साथ आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो पंप दिया है इसका भी हमें कट सेक्शन दिया गया है, जिससे कि हम इसके अंदर की वर्किंग को समझ सकें कि जो हमारा FIP पंप है वो किस प्रकार से काम करता है। यहाँ से फ्यूल की सप्लाई हमारे सारे सिलेंडर्स में जाती है। यहाँ पर ये जो इंजेक्टर है इसका भी कट सेक्शन दिखाया गया है, जिससे कि हम देख सकें कि यहाँ पर जो फ्यूल की सप्लाई आती है वो इंजेक्टर के थ्रू किस तरह से हमारे सिलेंडर के अंदर जाती है। उसके ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पर लगा है ये टैपेट कवर। टैपेट कवर के अंदर है हमारे ये वॉल्व्स और टैपेट्स, यानी कि रॉकर आर्म, पीछे की साइड में पुश रॉड्स और सामने वॉल्व्स हैं, जिसके मैकेनिज्म के जरिए ये जो इनलेट और एग्जॉस्ट वॉल्व्स हैं ये खुलते और बंद होते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर टोटल 6 वॉल्व हैं, जिसमें कि हर सिलेंडर के लिए 3 इनलेट वॉल्व हैं और 3 एग्जॉस्ट वॉल्व। ये जो पहला वॉल्व है ये है हमारा इनलेट वॉल्व, उसके बाद में ये है एग्जॉस्ट वॉल्व, उसके बाद में ये है इनलेट वॉल्व, एग्जॉस्ट, इनलेट, एग्जॉस्ट वॉल्व। अभी हम इसकी वर्किंग को देखेंगे। इसको मैं ऑन करूंगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो पिस्टन है ये ऊपर नीचे हो रहे हैं। तो जब ये पिस्टन बिल्कुल ऊपर की पोजीशन पे पहुंच जाता है तो उसको हम बोलते हैं TDC, यानी कि टॉप डेड सेंटर। और जब ये पिस्टन बिल्कुल नीचे की पोजीशन पे पहुंच जाता है उसको हम बोलते हैं BDC, यानी कि बॉटम डेड सेंटर। ये TDC से BDC और BDC से TDC का जो मोशन होता है ये एक साइकिल कंप्लीट करने के लिए 4 बार होता है, इसीलिए हम इसको 4 स्ट्रोक इंजन बोलते हैं। पहला स्ट्रोक होता है सक्शन स्ट्रोक, यानी कि जो हमारा इनलेट वॉल्व है वो खुलता है और हवा अंदर की तरफ जाती है। उसके बाद में पिस्टन हमारा ऊपर की तरफ आता है, यानी कि BDC से TDC की तरफ आता है और वही जो एयर अंदर गई है वो कंप्रेस हो जाती है। कंप्रेस होने के बाद में हमारा जो ये इंजेक्टर है ये डीजल को उस कंप्रेस्ड एयर में छोड़ता है, जिससे कि हाई टेम्परेचर और प्रेशर की वजह से वो डीजल जल जाता है और कंबस्शन होता है, यानी कि आग लग जाती है। आग लगने की वजह से उसकी वजह से ये जो पिस्टन है इसके ऊपर धक्का लगता है, एक पावर लगती है, जिससे ये बहुत ही तेजी से नीचे की तरफ जाता है, यानी कि TDC से BDC की तरफ जाता है। और इसी तरीके से हमारा ये इंजन काम करता है। जब पिस्टन पावर स्ट्रोक में TDC से BDC चला जाता है उसके बाद में फ्लाईव्हील की मदद से ये वापस ऊपर आता है BDC से TDC पर। और जब ये BDC से TDC पर आता है तब हमारा एग्जॉस्ट वाल्व खुल जाता है और हमारी एग्जॉस्ट गैसेस बाहर निकल जाती है। यही चीज हमारे तीनों सिलेंडर्स में होती है लगातार, और फ्लाईव्हील की मदद से ये मैकेनिकल एनर्जी स्टोर होती जाती है और आगे हमारे गियर बॉक्स में और उसके बाद में रियर एक्सल और व्हील्स में ट्रांसफर होती है। इस तरीके से हमारा ये इंजन काम करता है। इंजन के साथ में हमारा लगा हुआ है ये FIP पंप, जिसमें आप देख सकते हैं ये कट सेक्शन दिया हुआ है। इसके अंदर यहाँ पर सबसे नीचे लगी हैं कैम्स, जिसकी वजह से ये कैम फॉलोअर्स ऊपर नीचे होते हैं, और ऊपर है इसके प्लंजर जो कि हमारे फ्यूल को सप्लाई करते हैं हर सिलेंडर में। तो जब ये ऊपर की तरफ उठता है तो यानी कि इसमें सप्लाई जाएगी फर्स्ट सिलेंडर में डीजल की, और उसके बाद में वहां पर सारा कंबस्शन होगा। इसको हमको जो पावर मिलती है, जो ड्राइव मिलती है, वो मिलती है हमको यहाँ पर
जो हमारा क्रैंक गियर लगा है, क्रैंक गियर के बाद में आइडलर गियर लगा है, उससे हमको इसमें ड्राइव मिलती है। तो इस तरीके से हमारा 4 स्ट्रोक डीजल इंजन काम करता है।